अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, की हाल चाल है? ठीक ठाक हो? अस अज छोटा माल जड़ा ना ये परचेज किया। तकरीबन 12 जानवर जड़े ने मंडी चो परचेज करके लैके आया। जेह्ड़े खुरली दी तुसीं वेख रहे हो ना, आ जेह्ड़े मिस्सा खा रहे ने चने का, इस साइज दे परचेज किते ने मंडियों। कुछ है खलोते ने ते माशाअल्लाह इन्हां नूं सामने ते वड्डी ईद दे नज़दीक जाके इन्हां नूं सेल करांगे कुरबानी ते इंशाअल्लाह ताला चंगे बन जाणगे। वजन इन्हां दा बहुत ज़्यादा हो जांदा। बागड़ी नस्ल है ये, साडे इत्थे बहावल नगर दे एरिए दे विच मरोट वाली साइड ते पाई जांदी बागड़ी नस्ल। आ जेह्ड़ी